सम्राट हंस के स्वागत करो। इधर इधर आओ। आजा आजा। ए सम्राट आजा आजा। हंसता है आजा। दांत कभी कभी छोड़ता है सर। पूरे जू का घूमेंगे। हाँ, बाकी बच्चों को भी देखेंगे। बाकी बच्चों को अब भी जू में आए तो जो एनिमल्स हैं उसको तो विजिट करना ही है, तो जाहिर सा बात है। जी। ठीक। नीना अलग से परेशान होना। मेन व्यूइंग एरिया सर। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.